आप ये तो जानते होंगे कि खांसी की दवा में अल्कोहल होता है, लेकिन क्यों होता है? क्या आप ये कारण जानते हैं? शायद नहीं जानते होंगे, तो चलिए हम आपको बताते हैं। फ्रेंड्स, खांसी की दवा में अल्कोहल मिलाने के मेन दो कारण हैं। पहला, कि ऐसे लोगों का माना जाता है कि अल्कोहल शरीर में गर्मी पैदा करता है, जिससे कि खांसी जल्दी दूर हो जाती है। लेकिन साइंटिफिक नजरिए से इसका मेन रीजन ये है कि अगर किसी दवा में अल्कोहल मिली होती है तो उसका एब्जॉर्प्शन हमारे माउथ से मींस ओरल कैविटी या फिर मुख गुहा से स्टार्ट हो जाता है, जिसके कारण ये दवाइयाँ हमारे शरीर में जल्दी असर करना शुरू कर देती हैं। और यदि ऐसा ना हो तो ये हमारे पेट में जाकर तब असर करेंगी, लेकिन इसमें समय लगता है। इसलिए उसमें अल्कोहल मिलाया जाता है ताकि उसका एब्जॉर्प्शन हमारे माउथ से स्टार्ट हो जाए और वो जल्दी असर करे। अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए।